सर्दियों का समय है, बार बार रात में सूखी खांसी आती है, इसके लिए आप ले यहाँ पर एक बड़ा चम्मच, उसमें डालें एक छोटा चम्मच घी। घी को अच्छे से गर्म होने के बाद यहाँ पर 4 लौंग को अच्छे से कूट के डाल दें। इसके अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे चुटकी भर नमक। नमक टेस्ट के लिए, नमक ऑप्शनल है, आप चाहे तो नमक छोड़ भी सकते हैं। और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद रात में सोने से पहले इसका सेवन करने से हमारी खांसी जो रात में हमें सोने में बहुत डिस्टर्ब करती, उससे हमें छुटकारा मिल जाएगा। और ये आप बच्चे, बड़ों, बूढ़े किसी को भी दे सकते हैं, बहुत ही फायदेमंद है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।